एवरीवन, वेलकम बैक टू दी चैनल। आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो फर्स्ट पार्ट में आपने देखा कि हम लोग अभी कैंप ग्राउंड में पहुंच गए हैं और कैंप ग्राउंड बहुत ही सुंदर, बहुत अच्छा है। तो सबसे पहले तो कैंप ग्राउंड में आने के बाद टेंट लगाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तभी उसके बाद नेसेसरी चीज़ें करनी पड़ती है, क्योंकि लगता है कि जब तक उजाला रहे ना तब तक ही कैंप ग्राउंड में टेंट लगा लो तो इजी पड़ता है। तो अभी हम लोग सबको ही मिलके टेंट लगाते हैं और बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि हम लोग सब फैमिली मिलके लगाते हैं ना, तो बहुत खुशी मिलती है और बच्चे तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं। तो मेन जो मास्टर रहता है हमारा, उज्ज्वल ही रहते हैं और हमें बताते हैं किस तरीके से क्या करना है, क्या लगाना है। तो अभी बस हम लोग वही लगा रहे हैं टेंट को। फाइनली हम लोग कैंप ग्राउंड में आ गए हैं और ये जो कैंप ग्राउंड है ना, बहुत अच्छी जगह पे है। आप देख सकते हो, इधर एक आरवी लगा हुआ है, इधर एक आरवी लगा हुआ है और मेरे फ्रंट में एक आरवी लगा हुआ है। सो बस टेंट मशक्क़त के से हम लोगों ने लगा लिया है। इसको लगाने में बड़ा टाइम लगता है यार, क्योंकि हम लोग एक्सपर्ट नहीं है ना, तो टाइम लगता है कैंप लगाने में। बट बहुत अच्छा लग रहा है, मतलब लग ही नहीं रहा है कि हम लोग यहीं पे, क्योंकि बहुत लोग दिख रहे हैं और अगल बगल में सबको का टेंट, आरवी ये सब लगा हुआ है। तो हमारे जो फ्रेंड हैं उनको आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो हम लोग ये मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ। ये दिया हुआ एक टेबल, पिकनिक टेबल, और हमारा यहाँ पे टेंट लगा है और हमारे फ्रेंड लोग को यहाँ पे टेंट लगाने के लिए बोलेंगे और एक एक करके हम लोग सामान और बिस्तर लगाना शुरू कर रहे हैं। और सबसे अच्छा इस कैंप ग्राउंड में है ना, यहाँ पे एक हम लोगों ने इलेक्ट्रिक लिया है। सो इलेक्ट्रिक पॉइंट दिया हुआ है। यूजुअली कैंप ग्राउंड में नहीं रहता है, बट इधर एक इलेक्ट्रिक पॉइंट दिया हुआ है। सो अच्छा है। हाउ आर यू फीलिंग? आई एम गुड। सो अच्छा ही है। तो देखते हैं और क्या क्या करते हैं। सो और साथ में यहाँ पे एक दिया हुआ है ग्रिल करने के लिए, जो कि हम लोग करेंगे। खाना तो बनाना ही पड़ेगा, चाहे जितना भी कुछ हो। थोड़ा सा ड्रिजलिंग हो रहा है और ये है जहाँ पे बारबेक्यू किया जा सकता है। सो बस काफ़ी अच्छा लग रहा है ना? अरे एक्साइटेड? मेरे को कुछ तो काट दिया यार। सुपर एक्साइटेड। कुछ तो मुझे काट दिया है, तो जल्दी जल्दी काम वाम कर लेते हैं। हाय। सो इसके बाद जो काम रहता है वो है कार को अनलोड करना, जो कि हम लोग लेके आते हैं, लाइक कंफर्टर, बेड्स वगैरह। उसको हम लोग टेंट पे रख देते हैं, क्योंकि बार बार कार खोलने में फिर प्रॉब्लम होती है, तो पहले ही सब निकाल लेते हैं। और बेड को भी मैं बिछा दे रही हूँ। अच्छा लगता है, थोड़ा चेंज लगता है कंफर्टर वगैरह में सोने में। यूजुअली तो हम लोग बेड में ही सोते हैं, बट ये भी अलग एक्सपीरियंस होता है। बट हाँ, ज़रूर बोलूँगी कि जब भी मैं टेंट में के अंदर बेड लगाती हूँ ना, एकदम पसीना हो जाता है, बहुत ज़्यादा उमस लगती है। तो बस टेंट लगा रहे हैं और बेड वेड अच्छी तरीके से चादर वादर बिछा देंगे तो कोजी कोजी लगता है ये बेड। और तो बस अभी भी थोड़ा थोड़ा अपना अपना काम कर रहा है। उसे काम दिया है चेयर वगैरह लगाने के लिए,
और पापा के साथ कार को अनलोड करने के लिए। तो वही सब वो चीज़ें को कर रहा है। काफ़ी एक्साइटिंग लगता है, बच्चे लोगों के लिए भी एक्साइटिंग लगता है। तो बस वो भी हम लोगों का हेल्प कर रहा है। और इसके बाद उज्जवल जो है थोड़ा सा वाटर लेके आ रहे हैं। बगल में ही एक ड्रिंकिंग वाटर का पॉइंट दिया हुआ रहता है, जो कि हर एक जगह में रहता है। आप कैंप ग्राउंड में आते हो ना, तो ये ड्रिंकिंग वाटर के एक पॉइंट रहता है, और वो जो रिंग खाना बनाने के लिए पिकनिक टेबल तो रहता ही है। तो ये दिख रहा है आपको टैप, वो ड्रिंकिंग वाटर जस्ट हम लोग के बगल में ही है। और यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा निकले हैं देखने के लिए कि क्या क्या है। तो आपको देख ही रहा होगा, बगल बगल में ही बिल्कुल आरवी लगे हुए हैं। फिंगर लेक में के जो केवका लेक कैंप ग्राउंड है, वहाँ पे मैक्सिमम लोग आरवी लेके आते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है देखने के लिए। मैक्सिमम तो कैंप ग्राउंड में लोग टेंट ही लगाते हैं, बट ये जो स्पेसिफिक कैंप ग्राउंड है मैक्सिमम लोग आरवी लेके आए हैं। और आरवी भी बहुत बड़ा बड़ा आरवी, देख के बहुत अच्छा लग रहा था। और बहुत क्लीन कैंप ग्राउंड में है। तो अगर आप आना चाहते हो नियर न्यू जर्सी एरिया में कैंपिंग करने के लिए, तो यहाँ पे ज़रूर आ सकते हो। तो बस रात के लिए अब आग जला रहे हैं और हमारे फ्रेंड्स सब भी आ गए हैं। तो जल्दी जल्दी फटाक से हम लोग पनीर की एक सब्जी बना रहे हैं, पनीर करी बना रहे हैं। और उसके बाद फिर पनीर की सब्ज़ी के लिए मैंने अनियन को फ्राई कर लिया है और मसाला रेडीमेड ही ख़रीद लिया है। बहुत इजी पड़ता है, अच्छा भी टेस्ट है। सो ये पनीर टिक्का मसाला है, और इसके बाद इसमें बस पनीर डाल देंगे तो बस हो जाएगा। और बिलीव कीजिए, आग में जो ये लकड़ी के आग में जो पनीर बनता है ना, एक ग्रेड बनता है, बहुत ही यम्मी पनीर बनता है। अभी हम लोग बेड पे आ गए हैं और बस सोने के लिए जा रहे हैं। तो सब स्लीपी हो गए हैं, तो बस सोने के लिए जा रहे हैं। और डर नहीं लगता है, क्योंकि अगल बगल आपके फ्रेंड हो तो ज़्यादा डर नहीं लगती है। तो बस हम लोग सोने वाले हैं, एक्साइटिंग है। एक लाइट टांग दिया है, बस लाइट को ऑफ करके हम लोग सोने ही जा रहे हैं। सो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज है नेक्स्ट डे और कैंप ग्राउंड में आपका स्वागत है सुबह सुबह। तो अभी बस मैं बाथरूम के लिए आई थी, उसके बाद फिर चाय बन रही है और मैगी बन रही है। बच्चे अपना खूबसूरत सा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। तो चाय कॉफ़ी बन चुकी है, काफ़ी अच्छा सुंदर सा वेदर है। और बस हम लोग भी अभी ब्रेकफास्ट करके फिर कुछ देर में निकलेंगे। और हमारे जो फ्रेंड है ना, वो लोग भी कुछ देर के लिए निकलेंगे। उन लोगों को वहाँ से नायग्रा फॉल्स के लिए जाना है और हम लोग रिटर्न हो रहे हैं घर की तरफ, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी नायग्रा फॉल्स देख चुके हैं। तो काफ़ी अच्छा रहा कैंपिंग। अब तो एंड होने वाला है कैंपिंग का, बट हम लोग नेक्स्ट स्टॉप जा रहे हैं लेचवर्थ पार्क में, तो स्टेट पार्क में। तो बस कुछ देर में ही हम लोग निकलने वाले हैं। वेलकम बैक टू द चैनल। आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। सो आज है नेक्स्ट डे, कैंपिंग के बाद वाला डे, जब आज हम लोग घर की तरफ जाएंगे। बट डायरेक्ट घर नहीं जाएंगे हम लोग। एक फॉल्स यहाँ पे है फिंगर लेक में ही, तो वहाँ पे जाएंगे। ये लेचवर्थ फॉल्स है। तो यहाँ से जो केवका लेक है ना, यहाँ से 1 घंटे की दूरी पे है। हम लोगों ने कैंप वैम्प सब पैक वैक कर लिया। थोड़ा सा मन ये हो जाता है कि एक एक्साइटमेंट रहती थी कैंपिंग करने का, कि क्या करने वाले क्या नहीं करने वाले, तो वो ख़त्म हो गया। बट ये चीज़
कॉमन रहता है, कभी कभी करते तभी तो एक्साइटिंग रहता है, अदरवाइज सेम चीज़ करते रहो तो वो बोरिंग हो जाता है, राइट। तो फिर नेक्स्ट टाइम देखते हैं कब आते हैं। और अभी वही फॉल्स की तरफ जा रहे हैं, यहाँ से 1 घंटे की दूरी पे है। तो ये फॉल्स और कुछ चीज़ें कवर करेंगे, उसके बाद ही घर जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। होप करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा। और यहाँ का जो बाथरूम है ना, बहुत अच्छा बाथरूम है और कैंप ग्राउंड भी बहुत सुंदर है। अगर फिंगर लेक आते हो तो आप क्योंका स्टेट पार्क के कैंप ग्राउंड में रह सकते हो। यहाँ पे इलेक्ट्रिक फैसिलिटी भी दिया हुआ है और काफ़ी अच्छा है, बहुत साफ़ सुथरा है, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो बस हम लोग अभी निकले और यहाँ पे फार्म भी है और वाइनयार्ड भी है, तो बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें हैं। देखते हैं कितना कुछ कवर होता है, जो भी करूँगी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपको दिख रहा है बहुत बड़ा एक फार्म इधर है, यहाँ पे सब काउज भी है। तो अभी कितना और 1 घंटा है, फिर वहाँ पे हम लोग पहुँच जाएंगे। और हम लोग के साथ जो फ्रेंड थे वो लोग भी यहाँ से नायग्रा फॉल्स चले गए हैं। तो बस हम लोगों ने भी बाय बाय कर लिया उन लोगों को। फिर वहाँ पे घर जाके फिर उन लोगों से मिलेंगे। ये रहा, हम लोग लेचवर्थ स्टेट पार्क में पहुंच गए हैं। बहुत सुंदर स्टेट पार्क है, ये यूएसए का नंबर 1 स्टेट पार्क में से आता है। तो आप अगर फिंगर लेक में आते हो, वहाँ से आप क्योका लेक या तो सेनेका लेक में आते हो, तो वहाँ से आपको 1 घंटे की दूरी में ये लेचवर्थ स्टेट पार्क दिखेगा। वहाँ पे बहुत सुंदर सा फॉल्स है, वहाँ पे आपको अनिरुद्ध आपको वेलकम कर रहा है और बहुत सुंदर सा जगह है, बहुत सुंदर ट्रेलिंग है। तो ट्रेलिंग भी अगर आप करना चाहते हो, ट्रैकिंग करना चाहते हो, तो आपको बहुत मज़ा आएगा। बहुत सुंदर सा व्यू है। और हम लोग ये जो स्टेट पार्क है ना, वो देख के उसके बाद घर की तरफ अब चलेंगे।